अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं हूं तैमूर और आज आपके लिए जो बाइक लेके आया वो है बेनेली का 600i। तो आइए हम इसकी डिटेल्स जानते हैं। ये है 2021 मॉडल और 1230 किलोमीटर चला हुआ है। तो अगर हम इसकी कंडीशन की बात करें तो कंडीशन आप देख सकते हैं बिल्कुल ही जस्ट लाइक ब्रांड न्यू है। 10/10 है, ओरिजिनल स्टॉक कंडीशन में है अपने और रजिस्टर्ड है पंजाब की। आइए अब हम आपको इसका मीटर चेक करवाते हैं। बहुत ही खूबसूरत LCD डिस्प्ले मीटर है इसका। तो आप ये देख सकते हैं, ये है इसकी फ्यूल गेज, ये है स्पीड, ये है टेम्परेचर गेज और ये है RPM। और इसमें एक दो मोड्स भी है, वो भी आपको चेक करवा देते हैं। ये देखिए, ये इंटरफेस का मोड है। इसमें आप जाके डे और नाइट को सिलेक्ट कर सकते हैं, अपनी लैंग्वेज सेट कर सकते हैं, ब्राइटनेस सेट कर सकते हैं, क्लॉक सेट कर सकते हैं। अब हम आपको इसका आगे से फ्रंट लुक चेक करवाते हैं। ये देखिए, ये बहुत ही खूबसूरत इसके DRL है। उसके बाद इसकी मेन लाइट ऑन करते हैं। आज की वीडियो यहाँ तक ही थी। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। और इस बाइक को आप देखने के लिए हमारे शोरूम पे विजिट कर सकते हैं, बुराक ऑटोमोबाइल, और हमारे फेसबुक पेज पे दिए गए नंबर पे हमें रब्ता भी कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।